तो गाइस आप ये टूटा हुआ पेड़ देख सकते हो। ये देखो गाइस, पेड़ का ये वाला पार्ट है जो टूट चुका है। सो गाइस देखो, इसका ये हाल किया है दीमक ने। ठीक है, दीमक ने इस पेड़ का ये हाल किया है। और अब एग्जाम्पल लो, जैसे ये पेड़ आप है और ये दीमक। आजकल की डिस्ट्रैक्शंस, अगर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस में बह जाओगे ना, तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस आ जाते हैं, तो तुम्हारा भी यही हाल होगा। दिस इज़ द हार्श रियलिटी ऑफ टुडेज़ लाइफ। क्योंकि आज इतना कंपटीशन बढ़ गया है, तो डिस्ट्रैक्शंस आने के बाद इंसान ख़त्म ही होता है कुछ इस तरीके से।